तुम वहाँ क्या कर रही हो? वहाँ से जल्दी नीचे उतरो, क्योंकि अभी थोड़ी देर में मैडम आने वाली है। जल्दी उतरो, नहीं तो तुम्हें मैडम डांटेगी। मैं ही तुम्हारा नया मैडम हूँ। प्रिया, तुम अच्छा मजाक कर लेती हो, अगले बार से प्रैक्टिस करके आना। मुझे माफ करना, मैं लेट हो गई। ये तो दोनों एक जैसे दिख रहे हैं। दी, तुम जल्दी बैठो और आइंदा से लेट नहीं होना चाहिए। देखो तो, इतना भी समझ नहीं है। उसकी दीदी टीचर है और वही क्लास में लेट आई है। लगता है दोनों बहनों का दिमाग हिला हुआ है। स्वागत है हमारे कमरे में। हमने आपको खास डिश खाने के लिए बुलाया है। मुझे बुलाया? अरे तुम्हारी दीदी टीचर है ना, तो आओ, तुम हमारी खास मेहमान हुई। वैसे हम दोनों में 1 साल का ही फर्क है। क्या? पर तुम दोनों तो जुड़वा बहनें लगती हो। पिछली बार मैंने होमवर्क नहीं किया था तो उसने मेरा नंबर काट दिया। क्या इस बार तुम मेरी कुछ मदद कर सकती हो? हाँ, और कल परीक्षा भी है। ठीक है, मैं तुम लोगों की जरूर मदद करूंगी, लेकिन करना क्या है? रुको बताते हैं। ठीक है, अपना अपना पेपर बनाना स्टार्ट करो और कोई चीटिंग नहीं करेगा। और जीनी, तुम अपना मोबाइल दो और सिमी, तुम बोतल दो। गद्दार कहीं कहीं की। देखो फिर आ गई। चेक करो तो कहीं ये हमारी टीचर तो नहीं। रिया, हमारे कॉलेज में नया नियम क्या बनने वाला है?